पाचिका और पाचक मनरे खेलुची खुशीर लहरी। मोहन सरकार वृद्धि कले स्कूल पाचक पाचिका दरमा एकाथरे वृद्धि पाइला एतिकी टंका। गत काली मोहन सरकार समस्त पाचक पाचिका खुशी कर देइछंती। एकाथरे वृद्धि पाइछि पाचक पाचिका एतिकी टंका दरमा। मोहन सरकार राज्य में क्षमता को आसु आसु समस्त दरमा वृद्धि करिबारे लागिछंती। आ गत काली पाचक पाचिका खुशी खबर दे समस्त मन किणी नहीं। हाँ आज्ञा, पीएम पोषण योजना रे काम करुवा पाचक पाचिका मानक मासिक पारिश्रमिक 3000 टंका को वृद्धि पाई। उपकृत हेबे 1.12 लाख पाचक पाचिका। पाचक पाचिका मानक काम और दक्षता परिश्रम को दृष्टि रखी मुख्यमंत्री से मासिक पारिश्रमिक 2000 टंकार 3000 टंका को वृद्धि करिसेंती। एथिरे राज्य में 1,12,090 जन पाचक पाचिका उपकृत हेबे। एमाने प्रथम श्रेणी अष्टम श्रेणी पर्यंत राज्य में 50,618 स्कूल रे 42,45,000 छात्र छात्री खाद्य प्रस्तुति करिथांती। एथिपाई राज्य सरकार वर्ष को अतिरिक्त 112 कोटी 9 लाख टंका व्यय करिवे। तेबे एही खुशी खबर सामना को आसिबा परे पाचक पाचिका मनरे खुशीर लहरी खेली जाइछि। लोके कहउछंती मोहन सरकार समस्त परिश्रम को दृष्टि रखी सेमानक पारिश्रमिक वृद्धि कराउछंती। ब्यूरो रिपोर्ट, निरपेक्ष।